बुलिया चक्कर में मो ट्रेन जदि मिस करदेली ये शोया कथा काली सकाल आंध्रा स्टेशन मानक ये ट्रेन गोटे रोचे जो थे कि तुम बसी पार जमारू खाली देखिए फोटो उठे पार। आई थिंक हेलमेट यूज करना 3 जन बस जाते। तो फाइनाली विशाखापट्टनम पहुँची गली। क्या कौट जा कौन कर ट्रेन तो 5टा पाखापाखि होगा जदि बीच जी बीच गले लेट हेनी अंधार हो वीडियो वीडियो कर हेनी। गेट नंबर 2 से गेट नंबर 1 बैग बैग जब कौट रखी था भल होता। आई थिंक ये रखी मो लगेज एवं जी देखिए ये तो कहीं हिंदी प्राय बुझुना ओला आई थिंक ओला बुक करदेवी ओला बुक करके बीच जी गेट नंबर 1 यू ऑटो फोटो प्राय सब मिले तो मुझे गोटे ओला बुक कर एंड ये देखो कारीगरी आंध्रा स्टेशन मान प्राय सब आंध्रा स्टेशन मानक ये ट्रेन गोटे रोचे जो थे कि तुम बसी पार जमारू खाली देखिए फोटो उठे पार। ओके अगर टाइम हुआ तो घूमूंगा। बीच में लोकेशन अच्छा है क्या? अरे बीच में लोकेशन अच्छा है। हाँ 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 रामकृष्ण बीच विशाखापट्टनम। लोक तो बहुत अच्छा आई थिंक ये ऊपर तो प्रबल लोक प्राय से ऊपर पूरा प्रबल लोक यही गुड़ा खाली अच्छी एंड आई थिंक से कौन अच्छा से पोर्ट हाँ पोर्ट ही थी हाँ से जहाज अच्छी आई थिंक जूम कर देखिए जूम होनी से गोटे जहाज आसुच्ची पोर्ट एत पाखरे विशाखापट्टनम पोर्ट पूरा ये फ्रंट रे ही अच्छी मैंने पूरा पाखरे अच्छी लोक प्राय से देखे ना मुझे जो नुआ नुआ ब्लॉग कर तो से ओला भाई तो भल थे प्राय ओडिशार लोक आसते मेडिकल में कि मेडिकल कहले 7 हिल मेडिकल से प्राय ओडिशा लोक आसते भल मेडिकल एमती कहते यहाँ हूँ फास्ट टाइम माने मुझे एका घर बाहर को बाहर मैंने गोटे दूर बाट को आस बुलिया देखिए एक्सपीरियंस केमी हो जदि भल लगे ताले बाहर को नेक्स्ट टाइम एका जा ट्राए करिए आउ कड़े मैंने अलग आड़े तो बीच टे बसवा एंजॉय करिया तापर भाविया आउ कड़े जा तो बीच बुला सरला ये गोटे म्यूजियम अच्छी INS कुरसुरा म्यूजियम जो सबमरीन म्यूजियम भावुँ से जी बोली तो सन्ध्या आई थिंक यूट्यूब ही देखी देखिए जी खोला थो तो जी आंध्रा गवर्नमेंट प्राय तो ये भल डिजाइन सब है रोड साइड बीच साइड जो रोड चलवा जो मजा यदि सांग मान था मजा लगे। फाइनाली 2-3 किलोमीटर चलला म्यूजियम ये सामने देखा तो म्यूजियम ये भाया देखा माने सबमरीन तो ये देखा कुर्सुरा सबमरीन म्यूजियम आई थिंक यहाँ ही एंट्री गेट मुझे पलैली से मत कहे यहाँ एंट्री गेट माने पाखक आसले केते बड़ देखा
ये सबमरीन आमर इंडिया पाकिस्तान युद्ध होता 1971 एंड इंडिया जीति तापरठू ये सबमरीन ये अच्छी एंड भितर को तो आलाउ कले माने मोबाइल फोटो उठाया एक्स्ट्रा 50 टका एंड वीडियो करने 200 रुपीज छोट छोट जगह माने माने नई नई जाक पड़ी माने से टाइम रे माने इंडियन नेवी कैप्टेन माने ये भितर केमती माने युद्धर प्रिपेरेसन कर आई थिंक से सैल्यूट करिया कथा बट माने मु से भितर बुलिया माने मो देह झाड़ बाहरी पड़ा से माने दिन दिन राति राति धरिकी सबमरीन भितर रुहति माने भाव तांको अवस्था कौन हो बाहर पवन हो शांति लगला आई थिंक मो कथा शुभुच ना मुझे जानी कहीं बैकग्राउंड नॉइज टे बेसी थी तो जी आउ कौन अच्छे देखी बुलिया राति हो गला बुलिया चक्कर में मो ट्रेन जदि मिस करदेली ये शोया कथा काली सकाल जाकि ट्रेन यहाँ हूँ एयरक्राफ्ट म्यूजियम राति हो गला कैमेरा किसी देखा भी जाऊनी आई थिंक लोक अल्प अच्छा तो भावुँ जा बुलिक आसवि एत बड़ा आसी तो एका बेले एयरक्राफ्ट म्यूजियम भी बुलिक पड़े आसले हम बैकग्राउंड लाइट सब लाइट चारिट लाइट होगा आ फ्रंट रे सीधा फ्रंट रे ही अच्छे आमर यहाँ आम INS Kursura Submarine म्यूजियम एंड ता फ्रंट रे अच्छे TU 142 एयरक्राफ्ट म्यूजियम देखिए एंट्री फीस के 50 टका ऊपर थी तो मुझे जीवन एटी भी आडल्ट लिखाई आडल्ट 70 रुपीज एंड चाइल्ड लिखाई 40 रुपीज पड़ा 20 रुपीज कौन एंट्री मिलगला ये भितर साइलेंट अच्छी ये भी 70 रुपीज तो आ विषय तो किसी जानी नी INS Kursura विषय जानी जेहेतु से मैंने मूवी देखी गाजी अटैक मूवी तादर देखी बट ये तो किसी जानी बुझा को चेष्टा करी आई थिंक आ भितर को एंट्री करेंगे आ भितर यदि एंट्री करती ना एरोप्लेन भी देख पड़े आसवि तो देखिए एपटे हूँ एंट्री ये फटा फटा उठा होती सब प्राय पायलट स्टेशन हूँ ट्रेनिंग जोन ये पायलट को ड्रेस लाइट इंजीनियर ऑब्जर्वर लाइट गनर मान आई थिंक शूट करते इक्विपमेंट्स जोन ओ माय गॉड ये मिसाइल जगह अच्छी यही मिसाइल गुड़ाक तो बड़ बड़ मिसाइल गुड़ाक मुवी गुड़ाक देखी आज रियल देखुची ये गोटे बड़ इंजिन गोटे थोड़ी कार এটা হচ্ছে ফ্লাইটর টায়ার কেতে বড় টায়ার যেটা ক্রিজ ধরছিল আমার ସେଇଟା ସେଇଟା ओके जोक फोक सब साइड करिया
म्यूजियम को एंजॉय करिया ये अधा मो देखा जाऊनी म्यूजियम बुलिया चक्कर में कैमेरा को देख पारनी हो फाइनाली फ्लाइट भीतर को जी देखिए फ्लाइट भीतर कौन कौन अच्छी सबमरीन भीतर तो देखिए कौन कौन अच्छी फ्लाइट भीतर देखिया दिस इज द वे टू एंट्री फ्लाइट केते बड़टा ये से चक्का लगी ये तो ऋतिक रोशन थिला वार फिल्म रे वेलकम आई थिंक वीडियो करिए कि नहीं ओ माय गॉड ये भी से टेक्निकल जिन गुड़ा सब अच्छी नो फोटोग्राफी ओ माय गॉड नो फोटोग्राफी लिखा है तो वीडियो यूट्यूब बंद तो फाइनाली एयरक्राफ्ट देखीदेली एवं स्टेशन जा टाइम आसला जल्दी जावाक पड़ो ना बैग पतर के धरिकी छु मोर ट्रेन फेल हो रात शोबी तो जल्दी जल्दी जावाक पड़ो खाई पुणी मुझे दिनटा करके रात 9टा पर ट्रेन अच्छे तो आउ खाया मिले ना टाटा।